तो दोस्तों ये सोनीलेक्स का एक्स्ट्रा बास वायरलेस स्पीकर है। खूब बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी है। ब्लूटूथ अंदर मिल जाएगा आपको, TWS का ऑप्शन है, ऑक्स का ऑप्शन, लिथियम का बैटरी, कॉलिंग के लिए भी सबसे बेस्ट है, माइक्रो USB कार्ड का भी सपोर्ट है और मेमोरी कार्ड का भी सपोर्ट है, FM रेडियो का भी सपोर्ट है। और सुशांत सिंह राजपूत इसका ब्रांड एम्बेसडर है। चलिए दोस्तों अनबॉक्सिंग करके देख लेते हैं प्रोडक्ट कैसी है। सोनीलेक्स की बहुत सारी प्रोडक्ट मैंने यूज़ की है, वाकई में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम रहती है। एक ये केबल मिल जाता है जो कि एक USB और ऑक्स केबल आता है, आप देख सकते हो। एक टाइप आपको माइक्रो USB का पोर्ट मिलता है, एक साइड ऑक्स का और एक साइड USB केबल। क्या काम आता है वो तो मुझे पता नहीं, कभी ऐसा केबल मैंने यूज़ नहीं किया है। और ये प्रोडक्ट देख लेते हैं। तो गोल्डन का कोटिंग है ऊपर और ये आपको ऐसे पकड़ने के लिए यूज़ होगा। यहाँ पे पीछे ऑन ऑफ स्विच है, यहाँ से आप चार्ज कर सकते हो पेन ड्राइव के लिए, और नीचे मेमोरी कार्ड स्लॉट के लिए भी एक ऑप्शन मिल जाएगा। ऑन करके देख लेते हैं। अच्छा खासा वॉल्यूम है। यहाँ पे मैनुअल चेंज कर सकते हो, रेडियो वगैरह, वॉल्यूम माइनस, वॉल्यूम प्लस एंड पुश एंड प्ले। तो चलिए इसको कनेक्ट करके देख लेते हैं। ब्लूटूथ तो मैंने ऑन कर लिया है इसका, अभी नाम भी आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे यूज़ करता हूँ मैं, BS939FM इसका मॉडल नंबर। तो पेयर हो चुका है दोस्तों। तो पेयर हो चुका है तो हम बजा के भी देखेंगे अभी कैसा बजता है। नॉन कॉपीराइट गाना बजाना पड़ेगा क्योंकि कॉपीराइट से तकलीफ हो सकती है। साउंड स्मूथ है, नॉट बैड, अच्छा खासा साउंड है। लेकिन यहाँ पे कुछ प्लास्टिक जैसा होना चाहिए था। ये नॉर्मल वायर है तो इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा है इसमें। नॉर्मल वायर है, पीछे मैट फिनिशिंग है, तो एक अच्छा खासा ये बॉडी का मैन्युफैक्चर किया गया है और ऊपर गोल्डन का कोटिंग। वैसे प्लास्टिक नॉर्मल ही है लेकिन कोटिंग की वजह से बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम दिख रहा है। और ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है, नॉट बैड। ये नॉर्मल साउंड है दोस्तों, ज़्यादा बस मतलब ज़्यादा वॉल्यूम मैंने किया नहीं है। आप देख सकते हो फुल वॉल्यूम पे भी बहुत ही अच्छा बज रहा है, बास भी अच्छा है। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहो तो लोकल शॉप में आसानी से मिल जाएगा दोस्तों सोनीलेक्स की प्रोडक्ट। अगर यूज़ करना चाहते हो तो यूज़ कीजिए दोस्तों, पैसा वसूल प्रोडक्ट है।